लघुचाप वर्षा पाग को माछ झोलर फिलिंग्स टिके नियारा से हाट को गली माछ आने बेला भल था इलिशी मिलगला रेट भी अफोर्डेबल घर को आणिक धोईकी से हलदी गुंड लुण पकई टिके गोलेदेली हल्का भाजीदेली एपटे सोरिष जीरा रसुण पेस्ट रेडी कर रखी अल्प तेल पंचफुटण पकई पियाज पकई भाजीदेली और तापर अल्प टे भूषण पत्र पकई टिके भाजिला परे सोरिष पटा पकई हल्का कसिली और हलदी लंका गुंड पकई पानी नहीं फुटेदेली टिके समय पर दरकार हिसाब से लुण पकई 3-4 मिनट फुटेली झोल फुटिया पर हल्का भजा माछ पकई और टिके आंबुल हल्का खट्टा पाई और टिके हिंगु हल्का फ्लेवर पाई ऐड करागला 5 ରୁ 8 मिनट फुटिया पर गैस बंद करदेली इलिशी माछ झोल पर रेडी। वर्षा पाग को गरमा गरम भात संगे इलिशी माछ झोल खाई मजा आसीगला और टेस्ट भी था बहुत मीठा। आपण मैंने भी बनातु और वीडियो भल लगी पेज को फॉलो कर दियंतु।